स्टडी करते हैं, लेकिन आप लोग को लास्ट में उसका जो सक्सेस है वो नहीं मिल पाता है। ठीक, मतलब आप लोग हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन जो रिजल्ट होता है आपके पक्ष में नहीं होता है। तो मैं आप लोग बताऊंगी स्ट्रेटजी। अब देखिए, यहाँ पर जो स्ट्रेटजी लेकर आई हूँ, देखिए आज तक मैंने कभी भी किसी को शेयर नहीं किया है। आज तक मैंने कभी भी किसी को शेयर नहीं किया है कि मैं किस तरह से पढ़ाई करती थी। ओके, और मतलब मैंने क्या क्या फॉलो किया है। देखिए, मैंने ज़्यादा कुछ अचीवमेंट तो किया नहीं है अपनी लाइफ में, बिकॉज मैं अभी अभी भी स्ट्रगलर हूँ। लेकिन बट मैंने जो पास्ट में अचीव किया था, यानी मैं डिस्ट्रिक्ट टॉपर रह चुकी हूँ। मैंने ऑलमोस्ट 96% अचीव किया था एंड डिस्ट्रिक्ट टॉप किया था। तो उसी हिसाब से मैं आप लोग स्ट्रेटजी बताऊंगी कि मतलब कि मैंने क्या क्या फॉलो किया था, मतलब क्या क्या रूल्स थे हमारी लाइफ में। तो आप लोग उसको फॉलो करें, और मतलब कि आप लोगों को कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट जरूर मिलेगा लास्ट तक। लेकिन ये नहीं कि आज फॉलो किया, कल फिर उसी अपने डेली रूटीन में आ गए, ऐसा नहीं है। आपको मैं जो जो बता रही हूँ आपको उसको ध्यान से सुनना है। ओके, तो मैं फर्स्ट टाइम शेयर कर रही हूँ, तो आप लोग ध्यान से सुनिए। ओके, तो बात करते हैं, मैंने बताया कि कौन कौन से रूल्स अप्लाई करती थी। ओके, तो आप लोग भी उसको फॉलो करेंगे। आप लोग बोर्ड एग्जाम में फिर भी अगर आप लोग बोर्ड एग्जाम नहीं है, यदि कोई भी देख रहा है वो अभी भी अपनी लाइफ में स्टडी कर रहा है, तो इस रूल्स को फॉलो करेंगे तो आप लोग जरूर अचीवमेंट हासिल करें लाइफ में। और अभी तो मैंने लाइफ में कुछ बड़ा अचीव किया नहीं है, बिकॉज अभी मैं स्ट्रगलर हूँ। तो फर्स्ट में बात करते हैं एनसीईआरटी। देखिए, एनसीईआरटी एनसीईआरटी जो है, कोई भी बोर्ड एग्जाम हो, ठीक, क्योंकि एनसीईआरटी हमारे यहाँ जो क्वेश्चन पूछा जाता है एनसीईआरटी से पूछा जाता है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आप सिलेबस को पढ़िए, एक सिलेबस में एनसीईआरटी वाला टॉपिक पढ़िए, एनसीईआरटी में क्या क्या पूछा गया है। क्योंकि जो बोर्ड एग्जाम जो हमारा पेपर बनता है, क्वेश्चन पेपर, वो पूरा एनसीईआरटी से ही पूछा जाता है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी, फर्स्ट एनसीईआरटी। फिर बात कर कंसिस्टेंसी जो होता है, वो होता है मतलब कि कंसिस्टेंसी को अप्लाई कीजिए अपनी लाइफ में। ओके, वो लोग मोटिवेशन को मतलब कि मोटिवेशन वीडियो देख लिया, मोटिवेशन स्पीच देख लिया, तो मतलब कि एक मोटिवेशन होता है, यानी कि मोटिवेशन एक दिन आता है, 2 दिन आता है, 3 दिन आता है, लेकिन धीरे धीरे समाप्त होने लगता है। ये जो कंसिस्टेंसी होती है, कंसिस्टेंसी अपने स्टडी में जरूर करिए, क्योंकि कंसिस्टेंसी होती है आप थोड़ा पढ़ेंगे अच्छा पढ़ेंगे। ठीक, तो कंसिस्टेंट मोटिवेशन थी, लेकिन मोटिवेशन से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, कंसिस्टेंसी। ओके, बिकॉज आपका मन नहीं करेगा पढ़ने का, फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज आप कंसिस्टेंसी अपनी पढ़ाई के प्रति जागरूक हैं। ओके, और डिसिप्लिन डिसिप्लिन ये कहता है कि आप का मन हो या ना मन, आपको